hard work, dreams, and dedication is equal to success. And today, we have Swati Bhardwaj, who is the brand ambassador for Fashion Meraki. And I believe this is the best quote that can give justice here. Swati, welcome aboard. And you know what? A lot of people are waiting for this episode to be aired because they really want to know what it takes to be the brand ambassador for Fashion Meraki. So Swati, thank you so much, ma'am. People really want to hear things about you as to, you know, your journeys and insights of Fashion Meraki, because this is what Fashion Meraki Connect is all about. So go ahead, Swati. Sure, ma'am. Thank you so much for this privilege. I feel very good to be part of such a wonderful team and the whole family of Fashion Meraki, holding your hands and Karan sir hand. It's a big, big encouragement for me. Thank you so much. You are welcome. So firstly, I would really want to know who Swati is and what is her routine like in everyday life? I am a professional HR in a private company, working 5 days a week. And I'm also a national player of basketball. But I would like to, my aim was to represent my country at the international level. But due to some reasons, I couldn't follow it. And after that, my passion has moved into the entertainment industry. And I am trying to keep things a level high for myself, so I can achieve them and keep the flag high of Fashion Meraki and Mrs. Capital of India. Awesome. So I like to spend time with my friends, with my family, and do a lot of new things, learn a lot of new things, be a good trainer so that I can motivate people, especially women. So the platform which you gave us has given us wings, has given us so much of confidence so that we can fulfill our passion, our dream, and that confidence that everyone has, but they could not recognize. My routine is like being a housewife, being a mother, being a bahu of a family. The priority of my life is to take care of my family. First comes my family, because due to family support, you cannot do anything. Of course. And I am, touch wood, I am blessed to have such a wonderful family. My mother-in-law, my father-in-law, my husband, who has been a great supportive of me. Because at this time, like in the lockdown period, it has become very difficult for me to go and give auditions. So in the lockdown time, my husband supported me a lot, recording the auditions for me, whether it is midnight 1:30, whether it's early morning 6:30, he has always supported me. So thanks to him. That's amazing, Swati. So basically, what I understood is that, you know, you're actually doing all your jobs. Simultaneously, being a housewife, being a mother. I believe you're working also. So, you know, you're a full-time, worker, and of course, you know, giving time to your passion, which is, of course, I know the way that you give auditions, and it's really, really commendable. So, Swati, now, you know, of course, I've come to know, you know, what were your dreams and stuff, but I would also want to know that, you know, so now, you know, so you planned, let's now talk about Fashion Meraki's journey. So, once you entered Fashion Meraki, firstly, I would want to know, you know, how did you actually research about Fashion Meraki? How did you go ahead and, felt that, this was the platform for you? So from other pageants, why did you choose Fashion Meraki? So first and foremost, I have lost weight. And then I got the opportunity of being into a beauty contest. In some other beauty contest, and I just tried my luck. I thought that okay, I can do it. So I tried. I go there for the auditions, but it was the first time for me. I don't know how things work, and
seeing so many women there. I think 200 to 250 women were there, and I gave it my best. So then I got the message that you have been selected, but due to some reasons and due to the financial condition, I just see the amount was so much. So I thought, okay, let's just, I give myself a new try, and I'll try it next year or into some other beauty contest so that it will fall into my budget, to be very honest. And then I came to know about your beauty contest that it's going to held in October. And then again, I tried my luck. I thought, okay, usmein bhi to kam se kam isme try kar lete hain. So I tried again, but being I already had the experience of being in the beauty contest audition. So when I came to your beauty contest, I found a lot of difference. There's a kind of a positivity, there's a kind of a vibe which I found there, to be very honest, ma'am. Aisa nahi hai ki main aap mere samne hostly na bol rahi hu, but to bhi aapne mera pucha ki mere ko kaisa laga, why I chosen you. So jab main wahan first time gayi, itni sari ladkiyon ko dekha, and I thought ki pata nahi ab kya hoga, don't know. But when aap jab bahar aaye, aapne sabko acche se greet kara, sabko aapne motivate kiya, sabko aapne compliment kiya that you are looking very beautiful all. So wo jo cheez thi na, that's a main attraction. Wo hame laga, hame thoda sa aur confidence ho gaya ki nahi, matlab agar aap tareef kar rahe ho uska matlab kuch to baat hai. So uske baad fir aap Karan sir bhi aaye, फिर और भी लोग आए, सब कुछ, सबने हमको अच्छे से ग्रीट किया, हमको ट्रीट दे वेल, ट्रीट इज सो सो गुड. तो ऐसा लगा कि नहीं, हम अब हम थोड़ा सा वो हो गया, कॉन्फिडेंस आ गया है तो हम कर सकते हैं. फिर जब हम अंदर इंटरव्यू उसमें गए, ऑडिशन के लिए गए, फिर हमने आपको ये, मैंने आपको स्पेशली ये बोला भी कि आई हैड अ फैमिली फंक्शन, तो आप थोड़ा सा मेरा जल्दी करवा दो, या मेरा सेकेंड राउंड जो डांसिंग राउंड था वो थोड़ा जल्दी करा दो. आपने फिर भी इतना ज़्यादा मैनेज किया, एंड यू सेड कि कोई बात नहीं, आप पहले अपना ऑडिशन दे दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है. तो मैम ये जो चीज़ें होती है ना, ये बहुत कम लोगों में होती है. ये चीज़ें मुझे बहुत अट्रैक्ट करी, टू बी वेरी ऑनेस्ट. मेरे को अच्छा कंफर्टेबल फील हुआ कि नहीं, मैं अपनी मन की बात शेयर कर सकती हूँ, क्योंकि दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो आपकी मन की बात सुनते हैं. बहुत कम, किसी के पास टाइम नहीं है आपकी बात सुनने का. आपको लगा कि यार ठीक है, कोई बात नहीं, मेरे इसमें आ रही है तो ठीक है, इट्स एन ऑडिशन, कोई बात नहीं, क्लियर हुआ तो ठीक है, नहीं हुआ तो ओके बाय बाय. बट एक स्पेशल जो अटेंशन होता है ना, वो मुझे आपसे और आपकी टीम से मिली. मैं उस दिन में आपको कॉम्प्लीमेंट करना चाह रही थी, लेकिन मैं कर नहीं पाई थी, क्योंकि मुझे थोड़ा सा डर लगा था कि पता नहीं मेरे लिए क्या सोचोगे, क्योंकि मैं, मेरा वहाँ पे सेकेंड, मतलब इन द ब्यूटी कॉन्टेस्ट में मेरा सेकेंड टाइम था. तो जब मेरे को फर्स्ट टाइम फील हुआ ना, तो थोड़ा सा मतलब उनमें एरोगेंस था, थोड़ा सा एटीट्यूड था कि ठीक है भाई, मिसेज हैं, आ जाएंगी, दे देंगी ऑडिशन, हो जाएगा. तो एक वो होता है कि चलो भाई, गो द फ्लो, और ये चीजें होने दो. लाइक एक इंटरव्यू में होता है लोग, मैं भी एक एचआर हूँ, मुझे भी लगता है कि जब कोई इंटरव्यू सामने आता है तो उसको क्या सोच के आता है, मतलब वो सोचता है कि यार मैं अपना बेस्ट दूंगा. और मैं अपना बेस्ट कैसे दूंगा, जब सामने वाला बंदा आपको कंफर्टेबल फील कर रहा है, वो आपसे नॉर्मली होके बात करेगा. ऐसे नहीं कि हाँ जी आप कहाँ से आए हो, आपका नाम क्या है, क्या करते हो, कोई एक्सप्रेशन नहीं, कुछ नहीं, कोई वार्मनेस नहीं है. तो वो बंदे को लगेगा यार मैं तो वैसे ही घबराया हुआ, और ये मैसेज स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछ रहा है, तो मेरी तो वैसे ही हवा टाइट हो जाएगी. तो एक वो चीज होती है, जब मैं आपके यहाँ गई थी, तब मेरे को मतलब थोड़ा सा वार्मनेस फील हुई, थोड़ा लगा कि आप इंडिविजुअल अटेंशन दे रहे हो, तो फिर थोड़ा सा लगा नहीं यार कुछ तो अलग है. दिस इज अ मेन थिंग विच आई नोटिस, टू बी वेरी ऑनेस्ट. दैट्स अमेजिंग स्वाति, एंड थैंक यू सो मच फॉर दैट कॉम्प्लीमेंट. सो बेसिकली ऑफकोर्स एक वार्म्थ होना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ऑब्वियसली आप लोग इतना एफर्ट करके अपने कंफर्ट जोन से निकल के वहाँ पे आ रहे हैं, एंड आपको अगर वो वार्म्थ नहीं मिलेगी तो कोई पॉइंट नहीं होता कि यू नो ऑडिशन लेने का. सो थैंक यू सो मच, एंड आई होप कि हम आगे भी ऐसे ही करते रहें. तो स्वाति, ऑडिशंस में फिर आप यू नो यू वर चोजन एंड यू केम फॉर द ट्रेनिंग. तो ट्रेनिंग के वो चार दिन कैसे रहे आपके, एंड उसमें सबसे बेस्ट मेमोरेबल मोमेंट्स कुछ मतलब आपने विटनेस करे हो, वो आप कुछ बताएंगे उसके बारे में? मैम पहले तो बहुत घबराहट हो रही थी एक्चुअली, लीविंग माय डॉटर, शी वाज जस्ट 1.5 ईयर ओल्ड. तो मुझे मतलब थोड़ा सा लग रहा था कि मैं कैसे इसको छोड़ के आऊँ.
तो बट ये था कि जब मैंने आपकी प्रोफाइल सर्च करी, आपके बारे में सर्च करा, तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं, अगर मुझे कुछ मतलब बाय गॉड फॉरबिड अगर मुझे कुछ प्रॉब्लम होती है तो आप मेरी प्रॉब्लम सुनोगे. तो मेरे को थोड़ा सा ये लगा कि क्या पता मैं अपनी ट्रेनिंग से भी आ जाऊँ कुछ देर के लिए. बट टचवुड की मेरी फैमिली ने अच्छे से हैंडल कर लिया, और जब मैंने उनको आपके बारे में बताया तो दे सेड कि ओके इफ यू थिंक यार यू कैन डू इट देन प्लीज गो अहेड, डोंट वरी अबाउट एनीथिंग, यू आर गोइंग टू टेक केयर ऑफ एवरीथिंग, यू जस्ट गो एंड फॉलो योर ड्रीम्स. तो फिर मुझे लगा कि नहीं यार, मेरी फैमिली को थोड़ा सा सपोर्ट या थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया है मेरे अंदर, तो मैं जाती हूँ कुछ तो करके आऊंगी. तो उसके बाद जब सब मैं वहाँ पे गई, जस्ट शेड्यूल था कि 4 days यू हैव टू स्टे देयर विद 50 odd कंटेस्टेंट्स, विद 50 odd पीपल हुम आई डोंट नो. तो वहाँ पे वो एक्सपीरियंस वॉज मतलब ऐसा एक्सपीरियंस मेरे लिए पहली बार नहीं है, क्योंकि मैं नेशनल्स भी जा चुकी हूँ. आई हैव प्लेड नेशनल 6 times, आई हैव रिप्रेजेंटेड दिल्ली 6 times. तो मेरे को इतना ज़्यादा ऑड नहीं लग रहा था, क्योंकि मैं पहले भी अमंग अलग सब लड़के अलग अलग होती थी, अलग अलग जगह से आती थी, तो हमें एडजस्ट करना पड़ता था, दिस इज लाइफ. तो वहाँ पे जब हम लोग गए तो सब चीज़ बड़ी वेल प्लान थी, 4 days का शेड्यूल हमारे हाथ में था, इवन क्या टाइम टेबल था, क्या क्या किस समय क्या क्या होने वाला है, तो वो सब चीज़ें बहुत ज़्यादा बहुत अच्छी थी. हमें पहले शेड्यूल दे दिया था कि आपको ये होगा, आप इसके बाद ये करोगे, आपका लंच टाइम होगा, आपका डिनर टाइम कब होगा, और आपको अपने फेलो कंटेस्टेंट से कैसे बात करनी है, वो आपका नेचर है कि आप कैसे करते हैं. तो उसके बाद फिर जब हमारा ट्रेनिंग सेशंस हुए, तो ईच एंड एवरी सेशन वाज सो इन्फॉर्मेटिव, लाइक मेरे लिए तो ये ऑल टुगेदर एक डिफरेंट प्लेटफॉर्म है. तो मुझे कई चीज़ें था कि मुझे नहीं पता थी, ऑब्वियसली इट्स अ ह्यूमन नेचर, हमें ज़रूरी नहीं कि सारी चीज़ें हमें सब चीज़ के बारे में एक्सपीरियंस हो, लेकिन जब उसमें गई तो फिर पता चला कि अच्छा पीआर स्किल्स भी होती है, अच्छा आपको अपने आप को मेंटेन भी करना पड़ता है, अच्छा आपको हेल्थ के लिए क्या क्या फॉलो करना है, ये भी डाइट भी फॉलो करनी होती है, अच्छा मेकअप कैसे करना होता है, ये सब चीज़ें पहले मेरी लाइफ में नहीं थी. तो इट वॉज वेरी इंफॉर्मेटिव, जो हमें लगा कि नहीं अच्छा मतलब काफ़ी मेहनत हुई है, काफ़ी मेहनत करी है, बैकग्राउंड पे जो ये ऑर्गेनाइजर जो ये काम कर रहे हैं उन्होंने मतलब हमें बेस्ट दिया है. क्योंकि आप अगर हार रहे हो जी तो वो मैटर नहीं करता, आपने क्या उस 4 दिनों में क्या याद किया है, क्या अपने अंदर ट्रांसफॉर्मेशन लेकर आए हो, क्या आपको कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप हुआ है या नहीं, भले 50 लोग थे उस समय, लेकिन क्या आपको कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ा है या नहीं. कई लोग होते हैं इंट्रोवर्ट होते हैं, बात नहीं कर पाते ज्यादा, तो वो थोड़ा कि जब 50 कंटेस्टेंट्स होते हैं तो आपको बात करनी पड़ेगी. तो वो जो चीज थी ना, वो एक अच्छे या पॉजिटिव एनवायरमेंट से आती है. जब आप किसी को स्पेशल फील कराते हो, जब आपने सैश पहनाया हमको, जो आपने हमें गिफ्ट दिए, सबके सामने हमें अप्लॉड किया, तो वो जो चीज़ होती है पता चलता है कि नहीं हमारे अंदर भी कुछ है कि जो हम सामने वाले को अच्छे लगते हैं. तो वो जो चीज़ थी, मैंने वो ट्रेनिंग के अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें, रैंप वॉक करना किसी को नहीं पता, मेरे को तो बिल्कुल नहीं पता, मैं तो स्पोर्ट्स की वो हूँ पर्सन हूँ, तो मेरा तो पता आवाज़ भी ज़्यादा लाउड है, मैं एक्सट्रोवर्ट भी हूँ, और स्पोर्ट्स वाले तो आपको पता ही है कि इनकी पर्सनैलिटी कैसी होती है. तो वो सब चीज़ें करना, अपने आप को थोड़ा सा लड़कियों वाली शेप में और अच्छे से लेके आना कि एक ब्यूटी कंटेस्टेंट जो होती है वो कैसी लगती है. हाँ, मैं जब आने से पहले मैंने ऐश्वर्या राय का भी इंटरव्यू पढ़ा, मैंने सुष्मिता सेन का भी इंटरव्यू पढ़ा कि क्या उन चीज़ उन्होंने क्या वो चीज़ अलग है जो उनको बाकियों से बिल्कुल डिफरेंट थी. तो मेरे लिए तो ये ऑल टुगेदर बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था. हालांकि मैं क्राउन नहीं जीती, हालांकि मैं टाइटल नहीं जीती, लेकिन जो मैं वहाँ से लर्न करके आई हूँ, जो मुझे वहाँ से मेरे को भी फीडबैक मिला कि अच्छा ये भी ऐसा होता है, तो वो जो थी वो बेस्ट थी. क्योंकि जितने भी ट्रेनर्स आए थे, दे वर सो ट्रेन्ड, सो मच एक्सपीरियंस्ड, सबको मुझे देख के तो ऐसा लगा नहीं कि किसी ने हमको मतलब फील अच्छा नहीं कराया हो, या हमको मोटिवेट नहीं किया हो, ये सब ने हमें अपने नंबर नहीं दिए हो, हमें ईमेल एड्रेसेस नहीं दिए हो कि आपको फ्यूचर में अगर हमारी जरूरत पड़ती है तो आप प्लीज यू आर फ्री टू कॉल अस, यू आर फ्री टू कॉन्टैक्ट अस. तो वो जो चीज थी ना, वो बहुत अच्छी थी. मैंने काफी सारी चीजें सीखी, मुझे बहुत अच्छा फील हुआ. इवन ऑन द डे ऑफ फिनाले वी वर सो एक्साइटेड. लड़कियों को क्या पसंद होता है, लड़कियों को सबसे अटेंशन चाहिए होती है, अटेंशन विद ब्यूटीफुल मेकअप, ब्यूटीफुल अटायर, ये सब चीजें हो जाते हैं. मतलब ये तो आपका ट्रेनिंग का हो गया, तो अब आप मुझे ये बताइए कि ठीक है फिनाले वाले दिन क्या हुआ फिर.
फिनाले मतलब अपना फिनाले का है, मुझे थोड़ा सा वो बताइए कि फिनाले में क्या हुआ और फिर व्हाट हैपेंड द डे लेटर, मैम समथिंग आई फिनाले वांट टू देखो टॉक ये अबाउट था, दैट। मैम फिनाले का ये था कि मैम प्रिपेयर तो हमने अच्छे से किया ही था कि चलो अभी जो भी पूछेंगे हम कॉन्फिडेंटली जवाब देंगे। तो लेकिन एक होता है कि हमने अच्छा ड्रेस हो गया, अच्छे से मेकअप कर लिया, फोटो खिंचवा ली, सब कुछ हो गया, लेकिन अब जो मेन जिसके लिए आप यहाँ पे आए हो वो क्या उसमें तब क्या किया आपने एग्जाम के अंदर जो आपके रिजल्ट कुछ ना कुछ गड़बड़ा गया। पर मुझे मैम सीरियसली ऐसा लगता है कि जब मैं फर्स्ट 10 कंटेस्टेंट्स में आई तो मुझे बहुत अच्छा फील हुआ उस समय, तो कि मतलब ठीक है टॉप 10 कंटेस्टेंट मतलब समथिंग वेरी वेरी डिफरेंट। आउट ऑफ 50 तो पीपल द टॉप 10 ऑफ कोर्स इट्स अ बिग थिंग। करेक्ट, फिर ऐसा लगा कि यार जब कंटेस्ट जो बने जिनको मिला कराऊं फिर बुरा फील हुआ, ऑब्वियसली इट्स अ ह्यूमन नेचर, बुरा लगता ही है कि यार मेरे अंदर कहाँ कमी रह गई, क्या रह गया, मतलब कुछ तो था। तो फिर बस थोड़ा सा रियलाइज हुआ कि नहीं यार इट वॉज माइट नॉट योर डे। कुछ ऐसा होता है कि किसी किसी का दिन होता है या किसी किसी का लक होता है जो चल जाता है। तो मुझे लगा कि मैं बहुत ज्यादा रोई क्योंकि मेरे जो फ्रेंड्स वगैरह थे सबको लग रहा था कहीं ना कहीं 1 या 2% की नहीं स्वाति में विन। तो लेकिन जब एक वो होता है ना कि इंसान जब सोचता है कि यार मैंने सब अच्छा कॉन्फिडेंटली जवाब दिया, मेरा अटायर भी अच्छा था, मतलब ठीक लग रही थी मैं, तो क्या रह गया कमी। फिर बहुत बुरा हुआ, फिर ऐसा लगा यार बस दुनिया खत्म हो गई, अब तो अब क्या करें, अब उठाओ बैग अब चलो घर पे। और फिर ये था कि यार घर वालों को क्या जवाब देंगे। तो फिर बुरा फील हुआ, मैं रोई रात को, जब मैं शाम को घर आई तो मुझे बहुत ज्यादा रोई, डिप्रेस फील हुआ क्योंकि एक माइंड में ना इंसान पिक्चर बना लेता है कि यार ये नहीं तो कम से कम कुछ तो मिलता, तो थोड़ा सा तो ऐसा लगता है कि यार कुछ तो मिलता। फिर ये भी लग रहा था कि यार कोई बात नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है। इवन माय हस्बैंड टोल्ड मी द सेम थिंग कि कोई बात नहीं, तुमने फर्स्ट टाइम ट्राई किया, तुमने इतनी सारी चीजें लर्न करी, तुम इतने अलग एनवायरनमेंट में रही, बीइंग अ मदर इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर यू टू गो देयर एंड स्टेइंग देयर फॉर 3 नाइट्स एंड 4 डेज विच इज नॉट अ इजी टास्क। तो मैंने कहा ठीक है कोई बात नहीं, फिर रात को तो वो होता ही है, बुरा लगता है, रोना आता है, क्या करूँ क्या करूँ समझ नहीं आ रहा। मुझे एक बार लगा मैम से बात करूं, अपनी मैम तो भी बिजी होंगी, अपनी जो क्राउन होल्डर्स हैं उनके साथ बिजी होंगी। तो फिर मैंने आपको नेक्स्ट डे एक्चुअली कॉल भी किया ना, आई ट्राइड अ लॉट, यू नो इट वेरी वेल। आई नो इट। तो मेरे को बहुत थी कि मैम कहाँ कमी रह गई, प्लीज बताओ, मेरे को नहीं समझ में आ रहा क्योंकि मैंने अपना बेस्ट दिया था मैम। तो मुझे लगा शायद मेरे का वो 4 डेज में आपको मेरे से कोई मिस्टेक हो गई हो या कुछ ऐसा उनको लगा हो, कंटेंट उनको जो जजेस आए थे कि नहीं ये बेस्ट है क्योंकि दे हैव टू चूज द बेस्ट नॉट द बेटर वन। तो फिर मुझे कहीं ना कहीं लगा, तो मैं आई स्पोक विद यू और आपने मेरे को थोड़ा सा मोटिवेट किया, आपने मुझे इनकरेजमेंट किया, तो उस दिन का दिन है और आज का दिन है, आपने आज तक मेरा हाथ नहीं छोड़ा, तो विच इज द बेस्ट थिंग। मुझे अब रिग्रेट फील नहीं होता, मुझे लगता है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। लड़कियां जो ये सोचती है या ठीक है सब अपने घर से एक ड्रीम लेके चलते हैं कि नहीं यार कुछ तो जीत कर आएंगे, इवन घर वाले भी सोचते हैं कि नहीं चलो जा रही है अपना सपना पूरा कर रही है तो हम क्यों ना थोड़ा सा और सपोर्ट कर ले। लेकिन सही बात है, घर पे जब कुछ भी जीत के नहीं आ रहा तो घर वाले को क्या मुंह दिखाओगे, तो बस एक वो लग रहा था। बट मेरे को उस समय आप नहीं संभालते तो मैम शायद कुछ नहीं हो पाता। बट दिस इज एक्चुअली द ट्रुथ स्वाति, जो मैंने उस टाइम बोला था मैं आज भी वही बोल रही हूँ कि विनिंग इज नथिंग, यू नो क्राउन को मतलब आज एक क्राउन जीतना कुछ नहीं होता, बट उसके लिए ऑफकोर्स उसके आगे मेहनत करना और अपनी ड्रीम्स को फुलफिल करना, दैट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, विच यू आई थिंक रियली डिड, एंड दैट्स द रीजन वाई आज आपको यू नो यू हैव अ वेरी वेल डिजर्वड यू नो क्राउन फॉर बींग द ब्रांड एम्बेसडर। Just because of your hard work and dedication, that you actually turned the negative into positive. I mean, आपका thought process बहुत negative हो गया था when I remember you talked to me the other day right करेक्ट after the pageant. करेक्ट But then I think आपने जो जो मैंने आपको बोला आपने उसको positively लिया and then you started working towards it positively and which really showed. And that's the reason where today, where, you know, you are there where you are. So, Swati, uske baad, what happened? Matlab, once, everything of this happened,
फिर आपका वर्क जर्नी कैसे स्टार्ट हुआ? यू नो, डिड द डायरेक्टर्स ऑफ फैशन मेराकी, डिड द टीम ऑफ फैशन मेराकी हेल्प यू इन योर जर्नी फॉरवर्ड? बिकॉज ऑब्वियसली यू वर नॉट अ क्राउन होल्डर, सो यू वर वन ऑफ द अदर कंटेस्टेंट्स दैट वी हैड. तो आपको सपोर्ट मिला हमारी तरफ से, क्या क्या हुआ उसके बाद? मैम आपको तो पता ही है कि मैं नेक्स्ट डे आई क्राइड अ लॉट, लाइक एज अ एल्डर सिस्टर आई स्पोकन टू यू, और आपने मुझे इतना विश्वास दिया, इतना आत्मविश्वास दिया कि कोई बात नहीं मैम, इतना भी कोई नहीं करता. इवेंट खत्म हो गया, अब मैं आपको नहीं जानती, आप मुझे नहीं जानते. कई मतलब ऐसा होता है, मतलब कई लोग सोचते हैं ऐसा कि ठीक है यार, इतने 50 लोग मुझे फोन करेंगे, हम नहीं जीते तो मैं क्या कर सकती हूँ, ऑब्वियसली. तो लेकिन एक आपने मुझे इतना अच्छे से आपने मेरे से बात करी. पहले जब मैं छोटी थी, मेरे को लग मेरी मॉम मुझे बहुत मोटिवेट करती थी. मैंने कहा मम्मी मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ, वो ही घर पे आके रोना, मम्मी मैं क्या करूँ, मैं सिलेक्शन क्यों नहीं हो रहा है. मैं मम्मी कहती थी तू रोती है, या तो तू रोती रह, या तो तू अपने जहाँ तूने गलतियां करी है, या तो तू उसको एक दो ही चीज थी कि जहाँ चाह है वहाँ राह है. अगर तू ये सोच के बैठ जाएगी मेरे को मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ और रोती रहेगी, तो उससे तेरा ही नुकसान होगा, किसी का नहीं. तो मेरे को वो चीज अभी तक मेरी मॉम की याद थी. और लेकिन जब भी मैंने आपसे बात करी, आपने मुझे हमेशा मोटिवेट किया कि कोई बात नहीं, मैं तुम्हारे साथ हूँ. क्राउन नहीं जीते क्या हो गया, ऐसा जरूरी नहीं कि जो क्राउन होल्डर है दे विल गेट एवरीथिंग. आगे लाइफ बिल्कुल अलग होती है, आगे के लोग बिल्कुल अलग होते हैं. इफ यू आर प्लानिंग टू मूव इन टू अ डिफरेंट इंडस्ट्री, इफ यू आर प्लानिंग टू मूव इन टू अ एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री फॉर एग्जाम्पल, तो वहाँ पे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, दैट डिपेंड्स ऑन योर ऑडिशन. आप किसी भी चीज़ का ऑडिशन देने चाहते हो, जरूरी नहीं है कि आपका नाम बहुत ज्यादा ब्रांड बन गया है कि भाई अगली बार तो आपको नाम से बुलाएंगे, लेकिन वो चीज़ को बिल्डअप करने के लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी अपने. आपने हम सबको डायरेक्शंस दिखाई, मुझे अच्छे से याद है हमने ग्रुप भी बनाया, कुछ लड़कियों का एक ग्रुप बना. जब भी ऑडिशंस का आता था या कुछ ऐसी चीज आती थी कि जहाँ पे आपको लगता है कि मेरी माय गर्ल्स कैन, माय कंटेस्टेंट कैन टेक केयर ऑफ हिम, वो एक्सेल कर सकती है, तो क्यों ना उनको एक मौका दिया जाए. क्योंकि ऐसे लोग बहुत कम होते हैं कि वो इवेंट होने के बाद आपको याद रखते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट. क्योंकि कई बार लोग सोचते हैं कि ठीक है इवेंट हो गया खत्म हुआ, अगले दिन अगर कोई आपसे कंटेस्टेंट ऐसा कोई बात भी करेगा तो आप उसका नाम ही नहीं पहचानेंगे. तो वो चीज मैम बिल्कुल भी नहीं थी आपके अंदर. इवन आप में, करण सर में, कभी भी मैंने कितनी बार आपको कॉल किया, लेकिन कभी भी आपने मुझे ये नहीं किया कि स्वाति तो मुझे परेशान मत, तेरा काम नहीं बन रहा तो मेरे को क्यों परेशान कर रही है, तेरे को मैंने बोला ना तू ही कर ले, तू वो कर. तो मेरे को आपने कभी भी ऐसा नहीं बोला मैम. हालांकि मैंने आपको कितनी बार डिप्रेस होकर फोन करा है कि मैम मैं क्या करूँ मुझे बताओ. तो आपने हमेशा मुझे एज अ हेल्पिंग एल्डर सिस्टर की तरह हेल्प करी है. तो कोई बात नहीं, जस्ट ट्राई इट, गिव योर बेस्ट, डू इट विद कॉन्फिडेंस. बस आपने मुझे हमेशा ये चीज बोली है, डायरेक्शन आपने शो करी है कि आप इधर नहीं, इधर आप जाओ, इधर आप ऑडिशन दो, इधर करो, आई नो यू कैन डू इट. तो वो जो कॉन्फिडेंस था जो आपने मुझे बोला कि तुम कर सकती हो, तो वो मुझे आपसे आया. उसके बाद धीरे धीरे मेरे अंदर कॉन्फिडेंस आया कि हाँ शायद ही मैं कर सकती हूँ. तो तभी ये एक बहुत बड़ी हेल्प है मैम. आप कह रहे हो कि आपने और आपकी टीम ने क्या हेल्प करी, आपने और आपकी टीम ने मुझे बनाने में हेल्प करी. आज मैं जो भी कर रही हूँ, हालांकि आई डोंट हैव दैट मच ऑफ ब्रांड्स विद मी, या मैं इतना ज्यादा कोई अभी इसमें इतना ज्यादा एक्सेल नहीं किया है, लेकिन थोड़ा बहुत जितना भी किया है ना मैम, दैट्स बिकॉज ऑफ मी. आई थिंक आपने उस समय अगर मेरे को नहीं संभाला होता तो स्वाति, यू आर बीइंग मॉडेस्ट सेइंग दैट अभी मैंने एक्सेल नहीं करा है. यू हैव रियली डन वंडर्स. यू वुड नॉट इमेजिन कि आपने इतने छोटे स्पैन में आपने कितना कुछ करा है. यू हैव वर्कड फॉर बिग ब्रांड्स लाइक यू नो आई मीन बिग, यू हैव डन टीवी एड्स, यू हैव डन मूवीज, यू बीन फीचर्ड इन सांड की आग एंड व्हाट ऑल. टेल अस समथिंग अबाउट योर वर्क. कौन कौन से ब्रांड्स में काम करा है, क्या क्या करा है मैम? इस जैसे आप मेरे को बताते थे कि ये यहाँ पे ऑडिशंस हो रहे हैं, जस्ट गो एंड गिव योर बेस्ट. तो थोड़ा और अपने आप को मैंने कोशिश करी. कई बार एक दो बारी मैंने देखा, नेट पे सर्च किया कि क्या एग्जैक्टली होता है, किस तरह से दिया जाता है. क्योंकि मैंने पहले भी NSD किया हुआ है, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में थी. मेरी मॉम इज ऑल्सो एन दूरदर्शन आर्टिस्ट. मैंने एज अ चाइल्ड एक्टर भी मैंने काम किया है, बट वो बहुत कम टाइम के, शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम. ऐसा नहीं था क्योंकि मेरी मॉम करती थी, तो वो कभी कभार मुझे ले जाती थी अपने साथ कि देखो कैसा होता है, सेटअप कैसा होता है, कैसी चीजें होती हैं. तो वो चीज मैंने बहुत टाइम पहले की थी.
तो दोबारा चीज को मैंने इवन बीच के टाइम पे भी मैंने इसमें नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा किया था, तो उसमें भी आई वर्क देयर फॉर लाइक 1 ईयर. आई हैव लर्न ड्रामा, आई हैव डन ड्रामा देयर इन माय कॉलेज डेज. और उसके बाद फिर जब मेरे को मौका मिला कि अगेन आई हैव टू गो एंड गिव ऑडिशन, तो थोड़ा सा उसके बारे में थोड़ा डर लगा कि कैसे होगा, नहीं होगा, सिलेक्शन क्या होगा. तो जब वहां पे गई ऑडिशन देने तो लगा यार यहाँ तो बहुत लंबी लाइन है, तुम्हें चूज करना इट्स मतलब बहुत मतलब कितना डिफिकल्ट काम है कास्टिंग डायरेक्टर का कि भाई इतने सारी प्रोफाइल्स देखना और फिर तुमको ऑडिशन के लिए बुलाना. मैं जब उस समय भी मैं ऑडिशन देने गई थी मैम, तब मैं फर्स्ट टाइम गई थी, मुझे वो जगह बिल्कुल नहीं पता थी, वहाँ के लोग मुझे कुछ नहीं पता था. दीपक सर को जरूर जानती थी क्योंकि वो हमारे शो पे आए थे, तो उनसे इवन ही वॉज सो मॉडेस्ट, सो वार्म पर्सन. उन्होंने स्पेशली अटेंड किया, उन्होंने स्पेशली मेरे से बात करी कि मैं सर फर्स्ट टाइम आई हूँ, आपसे मैंने बात भी कराई थी कि सर आप एक बार दीपा मैम से बात कर लीजिए, मैं उनकी कंटेस्टेंट हूँ, फर्स्ट टाइम आपसे बात की थी, मुझे अच्छे से याद है. तो मेरे ही सामने उन्होंने आपसे बात करी थी, तो आपने उनको थोड़ा सा और वो कहा कि भाई थोड़ा एक बार ट्राई करने दो, शी इज गुड. आपने इतना जरूर हेल्प किया मेरे को मैम कि आपने मुझे डायरेक्शन शो करी. लेकिन उसके बाद थोड़ा सा वो मेहनत थी, थोड़ा सा मैंने अपने आप पे भी मैंने थोड़ा वर्कआउट करना शुरू करा कि नहीं अगर मुझे इसमें जाना है तो बाकी मेहनत बहुत लगेगी. But tell us about, you know, how was it working with Tapsee Pannu and Bhumi, and also, you know, how was it, you know, doing Saavdhan India? And you've done so many. I mean, I have lost the count. I'm sure, you know, you must be better. बताओ सबसे अच्छा क्या आपको अच्छा जगह लगा काम करना, मतलब what was it all about? मैम एक तो टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब इन लोगों के साथ काम करते हो, वेदर इट्स अ टीवी सी, वेदर इट्स अ फीचर फिल्म, वेदर इट्स अ शॉर्ट फिल्म, तो आपको थोड़ा सा लेवल का आइडिया हो जाता है. पर टच वुड मुझे अभी तक लोग ऐसे मिले जो उनकी जो सिर्फ लोग ही नहीं सपोर्टिव थे, उनकी टीम भी बहुत सपोर्टिव थी. दे मेक यू फील सो स्पेशल कि आप वाकई हमारे लिए बहुत स्पेशल हो. अब मैंने जो फीचर फिल्म में काम किया था सांसिया, एज अ रोल मेरा जूनियर आर्टिस्ट का रोल था, बट आई ट्राइड आई गिव माई बेस्ट. तो मेरे को लगा कि जब मैं वहां पे देने गई, मतलब वहां पे हमारे पता चला कि यू हैव बीन सिलेक्टेड और आपका शूट है विच इज अ वेरी फार अवे फ्रॉम दिल्ली, तो हम लोग वहां पे गए और वहां पे हमें स्पेशल अटेंशन मिली. ऐसा नहीं कि आप जूनियर आर्टिस्ट हो तो आपको अटेंशन आपको पूछेंगे नहीं, ना आपको पानी के लिए पूछेंगे, ना आपको ड्रेस के लिए पूछेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है. उन्होंने इतना वेल ट्रेन हमको, मतलब वेल हमसे बिहेव किया, हमको सब चीज प्रोवाइड करी. और जब मैंने उनको फर्स्ट टाइम लाइक देखा, तापसी पन्नू को और भूमि पेडनेकर को, तो मुझे मतलब ऐसा लगा था कि आई वॉज फीलिंग सो गुड कि यार ठीक है यहाँ तक तो पहुंचे. शायद उनकी जगह तो हम नहीं ले सकते, लेकिन एक वो होता है ना कि यहाँ तक तो पहुंचे कि उनको अपनी पास से इनकी करीब से देख सके, कि उनके साथ हम सेम स्क्रीन शेयर कर सके, तो इट्स अ बिग बिग लाइक कहते हैं ड्रीम कम ट्रू. तो मुझे थोड़ा उससे और मुझे कॉन्फिडेंस आ गया जब मैंने लाइक उनके डायरेक्टर से भी बात करी, मतलब दे वर वेरी वार्म पीपल. उनकी टीम सच में इतनी अच्छी थी कि उनको हमें कभी भी ऐसा फील नहीं होने दिया कि आप तो जूनियर आर्टिस्ट हो तो दैट डजंट मैटर टू अस, ऐसा बिल्कुल भी नहीं. हमारे लिए स्पेशल वैन थी, हमारे लिए स्पेशल क्लोथ थे, हमारे लिए स्पेशल फूड था. दे वर ट्रीटिंग ट्राइंग टू ट्रीटिंग अस इक्वल एज द स्टार्स ऑफ द मूवी. दिस इज बेसिकली यू नो ये बिग ब्रांड को एक फर्क पड़ता है कि यू नो फर्क पड़ता है मैम, लेकिन ये आदत इतनी बुरी हो गई है ना कि कहीं भी आप जाते हो ना तो आपको वो लेवल सर्च करते हो. ये आदत पता नहीं आप कैसे, मुझे मतलब अभी तक मैंने जितने भी शूट्स करे हैं, ब्रांड के करे हैं या शॉर्ट मूवीज के करे हैं, किसी के भी करे हैं, तो वो एक ना लेवल बन चुका है. तो जब मैं किसी मतलब थोड़ा सा कम छोटे या छोटे नाम में जाती हूँ ना, तो मैं वो चीजें ढूंढती हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि यार पता नहीं ये आदत बिगाड़ दी है. मतलब जब हम जाते हैं ना किसी अच्छे, क्योंकि स्पेशल गाड़ी प्रोवाइड करना, स्पेशल आपका वो मेकअप मैन प्रोवाइड करना, आपको स्पेशल से वो फील कराना, तो वो हर उसमें नहीं फील होता. पर फिर भी ऐसा कि चलो इतनी दूर जा रहे आपने हैं. स्वाति आपने शॉर्ट फिल्म सी करी है, आपने यू नो बिग नेम के साथ भी ब्रांड के साथ काम करा है, आपने सावधान इंडिया भी करा है, आपने प्रिंट शूट्स भी बहुत सारे करे हैं, तो मतलब व्हाट इज द डिफरेंस, आपको सबसे बेस्ट क्या लगता है करना? नो सबसे बेस्ट तो मुझे एक्टिंग करना ही लगता एक्टिंग यू नो सो नाउ यू बिकम द ब्रांड एम्बेसडर फॉर फैशन मिराकी. Do you really think, you know, I mean, what responsibility do you think it holds for you? ये
क्राउन मेरे को आपने देके एक बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि मेरे को ऐसा लगता है कि यार मैं जो भी करूँ ना मुझे और बेस्ट करना है, मैं जो भी करूँ मुझे और अच्छे से करना है क्योंकि मेरे को सिलेक्ट होना है. अब वो माइंड में ना वो चीज हो गया कि मेरे को सिलेक्ट होना है. एनीथिंग फॉर यू नो योर बडिंग कंटेस्टेंट्स, यू नो योर बडिंग टैलेंट्स दैट यू वांट यू नो देम टू नो. श्योर मैम, मैं सब बस कंटेस्टेंट से यही कहना चाहूंगी कि नेवर लूज होप, कभी भी होप नहीं छोड़ने के लिए. क्या पता आप जब होप छोड़ दो वही आपके आगे सक्सेस की, आपको सक्सेस की ओर लेके जाए. वेरी कई बार हम होते हैं हम हताश हो जाते हैं कि यार अब नहीं हो रहा. मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है और आपको मैंने इतनी बार कॉल करके मैंने परेशान किया है कि मैम मेरे ऑडिशन क्लियर नहीं हो रहे, मैं शॉर्टलिस्ट हो रही हूँ लेकिन आगे प्रॉब्लम क्या आ रही है मुझे समझ नहीं आ रहा. मैंने आपसे कई बार डिस्कस करे तो आपने हमेशा मुझे ये चीज बोली कि स्वाति ऐसे भी लोग हैं जिनको ऑडिशन की कॉल भी नहीं आती. बिल्कुल ऐसे भी लोग हैं लॉस्ट देयर जॉब ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड. तो मेरे को जब वो सुनती हूँ मुझे आपसे इतनी इंस्पिरेशन मिलती है, इतनी एनकरेजमेंट मिलती है कि मैं जब भी मुझे फील लो होता है ना या तो मैं अपनी मदर से बात करूंगी या तो मैं आपसे बात करूंगी. सो नाइस. वो जो एक लेवल होता है ना मैम, वो मेरे लिए आपका वो लेवल है. मैं सीरियसली बोल रही हूँ, ऐसा नहीं कि मैं बाकियों को या मैं आपके सामने तारीफ कर रही हूँ, पर मैं आपके पीक पीजे भी यही बोल रही हूँ कि आपका वो लेवल है कि मुझे कभी भी कल मुझे ऐसा लगता है कि मैं थोड़ा सा भी लो फील करूंगी या मैं कुछ नहीं कर पाऊंगी, फिर भी आप मेरा हाथ कभी नहीं छोड़ोगे. तो मुझे वो कॉन्फिडेंस आपके अंदर है. तो उस समय मैं यही बोलना चाहूंगी कि इफ यू आर वर्किंग विद सच अ ब्यूटिफुल टीम, इफ यू आर पार्ट ऑफ मिसेस कैपिटल ऑफ इंडिया एंड द फैमिली, दे विल नेवर लीव यू होपलेस. दे विल ऑलवेज एड एक्स्ट्रा विन टू योर ड्रीम एंड योर पैशन. And please, the only thing you need to do is hard work and be motivated. That's it. So nice. Let's leave to your love. Let's leave to the God. I can feel the emotional connect. I can see that, you know, you're getting emotional right now and it's just coming from your heart. So I am blessed to have you in our lives who really, you know, treasure us actually. So thank you so much for everything, Swati. मैम आई वुड लाइक टू आस्क सम क्वेश्चंस लाइक जो मन में होते हैं, जब मुझे भी कई बार आपसे ऐसा लगा कि मुझे आपसे पूछने चाहिए बट आई डिडंट हैव द टाइम टू आस्क यू. फर्स्ट तो यही कि थोड़ा सा मुझे बैकग्राउंड पता चले कि फैशन मेरा की व्हाई दे हैव थॉट टू ऑर्गेनाइज सच अ प्लेटफॉर्म फॉर द मैरिड लेडीज स्पेशली, क्योंकि सबको वो चाहिए होता है कि मिस्टर हो जाता है या मिस हो जाता है, ब्यूटी कंटेस्ट हो जाता है मिस्टर और मिस के लिए होता है. मिसेस को तो कोई पूछता ही नहीं कि उनका चलो भी शादी हो गई तो वेट गेन हो गया होगा, आप तो वो बेचारी अपनी फैमिली संभालेगी या वो ब्यूटी कंटेस्ट में पार्ट लेगी. तो सबके मन में जो थॉट होता है ना, ये आपको यही थॉट क्यों, मतलब ऐसा आपके मन में कैसे आया? आई वॉन्ट टू नो दैट स्टोरी. वेल स्वाति, दिस क्वेश्चन आई थिंक वी आंसर्ड इट प्रीवियसली एज वेल. So Swati, basically, you know, the thought actually came, the first event that we did was, you know, the Miss Contestants, because we saw that, you know, of course, there was nothing exclusive that was happening for the Miss Contestants. There were a lot of, pageants happening for the Mrs. Contestants, but Miss Contestants ka koi bhi exclusive pageant nahi ho raha tha. But then, after we did the Miss pageant, we also saw that, you know, the jo pageants ho rahe the, wo quality of the pageants were really bad and people were not getting the right platform. So then we came up with the thought that, okay, so we have done, you know, we already have a Miss contestant in line, as in Miss pageant in line. So why don't we also do something for the Mrs. contestants? And that is how we planned the Mrs. contestants, because of course, you know, we wanted to give a very secure and, you know, a comfortable atmosphere to all these females, because of course, you know, at that stage also in their life where they're married, they've experienced a lot of things in their journey of life already, but still they have some kind of passion left wherein they would want to do something for their own. Correct. So this is why we then, wanted to do something for the Mrs. And this is how we came up with Mrs. Capital of India. Because we really wanted ki aaj unme agar ye passion ab bhi hai,
So why don't we give them wings to go ahead and, you know, explore themselves? Very nice, mom. Seriously. मतलब कई लड़के सच में मतलब ऐसा लगता होगा कि मतलब वाकई कईयों की इतनी ट्रांसफॉर्मेशन मैंने देखी है कि जो पहले बोल भी नहीं पाती थी या थोड़ा सा कॉन्फिडेंस कम था तो वो भी आप प्राउडली बोलती हैं, मेरे कॉन्फिडेंस आ गया है, एक तरह का कि अपने बारे में भी सोचने का टाइम आपके पास होना चाहिए। बिल्कुल जरूरी है, आप हमेशा कहते हैं ना कि लेडी एक होती है या एक वुमन होती है वो दूसरों के लिए जीती है, अपने लिए कभी नहीं जीती। उसके ड्रीम तो बेचारी उसके ड्रीम के लिए कोई पूछता ही नहीं है, टू बी वेरी ऑनेस्ट। तुम्हारा पैशन क्या है, तुम्हारा ड्रीम क्या है, वो अपने ड्रीम अपने पैशन अपनी फैमिली में ही ढूंढे। बिल्कुल। एंड यू नो ऑफ कोर्स मतलब जो इस मुकाम पे आकर अपने बारे में सोचना चाहते हैं तो क्यों नहीं उसका हाथ पकड़ के उसको आगे ले जाया जाए। करेक्ट, वेरी नाइस। पर मैम एक चीज और है, लेकिन अगर जिस दिन जैसे जो फिनाले का जो दिन होता है या एक जब वो हम जर्नी देखते हैं फ्रॉम द डे ऑफ ऑडिशन टिल द डे ऑफ द फिनाले डे, लाइक What exactly you found in the contestant कि भाई ये चीज है, या उसके वो जो चार दिन वो आप ट्रेनिंग जो आप देते हो वो मतलब वो सब चीजें भी उसमें इंक्लूड होती है या कैसे होता है? बिकॉज आई हैव बीन एज अ गेस्ट इन योर फिनाले बट आई वॉन्ट टू नो दैट जर्नी, मतलब एज अ इवेल्युएटर कह लो या एज अ जज कह लो या एज अ ट्रेनर कह लो जो आपके यहाँ ट्रेनर आते थे तो वो क्या वो फीडबैक देते थे या क्या उनको लगता था कि हाँ इस लड़की में थोड़ा सा अलग है? तो एट द डे ऑफ द फिनाले व्हाट इज दैट थिंग, व्हाट इज द स्पार्क यू फाइंड कि हाँ यही है जिसको क्राउन मिलना चाहिए? आई वांट टू नो दैट। ओके, सो व्हाट आई अंडरस्टैंड जो आपने आपका क्वेश्चन है वो बेसिकली यू वांट टू नो यू नो हाउ इज द क्राउन गिवन टू द क्राउन होल्डर, राइट? दैट्स व्हाट यू वांट टू आस्क, राइट? इफ आई एम नॉट रॉन्ग। So Swati, there, you know, firstly, let me tell you that, you know, we don't give the crown. A person earns the crown. ठीक है, तो आपको वो क्राउन कमाना पड़ता है, ये आपको सिर्फ मिलता नहीं है ऐसे। ये तो आपने विटनेस कर ही लिया होगा इतने सारे, you know, पूरी आपकी जर्नी के थ्रू। So now, you know, there are a lot of factors जो सबसे पहली बात तो जो क्राउन आप उस दिन जीतते हैं फिनाले के दिन उसका सबसे बड़ा जो श्रेय है, सबसे बड़ा जो उसके पीछे हाथ होता है वो जो पैनल ऑफ जूरी होती है उस दिन उसके यू नो दोज आर द पीपल हु डिसाइड यू नो हु गेट्स द क्राउन। बट ऑफ कोर्स दे सी अ लॉट ऑफ थिंग्स एंड जो आप ट्रेनिंग्स लेते हैं वो सब कुछ आप इम्प्लीमेंट करते हैं ऑन स्टेज एंड दैट शोज कि आपने वो ट्रेनिंग इम्प्लीमेंट करी है कि नहीं। लाइक यू नो यू नीड टू नो योर स्टेज प्रेजेंस। So of course, a person sitting, you know, on the opposite side, they know that, okay, so this is what this person has learned and that is what she's implementing on stage. So of course, on that day, there are a lot of factors like, of course, your beauty, your confidence, your intelligence, your poise, you know, how you're carrying yourself on stage. Of course, there's one more factor, which I would say is, you know, the jury would always want to know that, you know, what is your purpose of winning the crown? Aisa nahi hai ki aapne bas, aap aaye, aapne us din ke liye, kyunki mujhe crown jeetna hai, aapne crown jeeta hai, and aap chale gaye. So they really want to know, you know, what is the purpose behind, you know, you winning the crown? So you should always have a vision, you should always have a, you know, a purpose in life as to why you want to win the crown. And that reflects on stage. So these are the different factors which, you know, a person should have when that person is walking the ramp. And this, and you know, it's beauty from within. Of course, you know, your dressing, how you dress up for all the different, you know, rounds. But then the beauty within reflects itself. आपका जो confidence है वो एक डिफरेंट लेवल पे आता है जब आप कॉन्फिडेंटली वॉक करते हो। सो दीज आर द अदर दीज आर दीज फैक्टर्स दैट वी यू नो लुक इनटू। एंड इफ यू से कि ट्रेनिंग में यू नो व्हाट वी सी एज यू जस्ट सेड यू नो व्हाट डज द ट्रेनर्स एंड ऑल सी, सो देयर आर डिफरेंट यू नो व्हेन अ कंटेस्टेंट एक्चुअली वॉक्स इन ड्यूरिंग द ट्रेनिंग पीरियड ऑन डे वन,
or maybe on the audition, from the day of the auditions. We want contestants, मतलब जो हम लोग as directors, as Fashion Meraki team उस पर देखती है, we want the contestant to be firstly come with an open mind. The person should be open to feedback, the person should be open to trainings. आज अगर हमने उनको कोई feedback दिया है और उसको वो implement ही नहीं कर रहे हैं, आज सपोज मे बी आपको ऑडिशन पे भी फीडबैक कितनी बारी मिलता है, सो अगर आपने ऑडिशन में हमने आपको कुछ फीडबैक दिया, एवरीथिंग इज यू नो नोटेड डाउन, सो वी हैव द एंटायर जिस्ट ऑफ थिंग्स दैट वी हैव टोल्ड यू, एंड व्हेन वी सी यू एज अ पर्सन मे बी ऑन डे वन, और मे बी वी आर गिविंग यू अ फीडबैक ऑन डे वन, एंड देन वी आर सीइंग यू ऑन डे टू, एंड वी आर सीइंग दैट यू नो हैव यू पुट दैट फीडबैक इन टू प्लेस. So this is one thing which, you know, we would really want the contestant to be. Then, of course, we see that is the contestant a team player. That means that is that contestant giving respect to other fellow contestants, to the trainers, to everybody who's being associated, maybe even for that matter, you know, how is that person corresponding with a makeup female? Or maybe, you know, the people who are coming for your fittings. There are a lot of things which we want to know, because we are actually seeing a complete winner. It is just not ki aapne us din apna best de diya, but for other aspects you are not focusing on. Then thirdly, of course, we want a very disciplined person, because obviously jab tak aapke andar wo discipline nahi hoga, to aap aage kuch bhi achieve nahi kar paoge. And that goes in all aspects of your life also. Then, of course, you know, you need to participate in everything. So these are the things that, you know, we look into. Nice, ma'am. I think ये session के बाद काफी लोगों को जिनको आगे जाना हो beauty contest के अंदर, तो काफी उनको information मिल जाएगी कि what exactly they are searching for in a beauty career. मुझे लगता है कि ये जो आपने अभी बताया वो बहुत ही इंफॉर्मेटिव था, बहुत जरूरी था. जो लोगों के मन में क्वेश्चंस होंगे कि मैं नेक्स्ट टाइम अगर ब्यूटी पेशन के लिए अप्लाई करती हूँ तो मुझे ये थॉट्स मन में रखने पड़ेंगे. इट वाज यू नो वंडरफुल स्वाति टॉकिंग टू यू एंड नोइंग योर जर्नी, एंड आई रियली होप लॉट ऑफ पीपल बेनिफिट आउट ऑफ दिस. सो थैंक यू सो मच वंस अगेन फॉर बीइंग हियर. And thank you so much, ma'am, for keeping this session. Seriously, I have to thank many people on this, like you, Karan sir, the entire team of Fashion Meraki, each and everyone who supported me for this journey. Seriously, that's so humble of you, and thank you so much, all the viewers also, for watching. And please be connected with us on our Facebook page for Fashion Meraki and our YouTube channel. Till the next episode, thank you so much. Okay, goodbye. Thank you, ma'am. Bye. Bye.